बटुक एक समझदार और जिम्मेदार भालू था जो एक हरे भरे पार्क के पास रहता था। वह रोज सुबह टहलने जाता, लेकिन एक दिन उसने देखा कि पार्क में कचरा फैला हुआ है। प्लास्टिक की बोतलें, कागज और खाने के टुकड़े हर जगह पड़े थे। बटुक को यह देखकर बहुत दुख हुआ। उसने अकेले सफाई शुरू की और कचरा इकट्ठा करने लगा। थोड़ी देर में बच्चों और जानवरों ने उसे देखा और मदद के लिए आगे आए। सबने मिलकर पार्क साफ कर दिया। पार्क फिर से सुंदर और स्वच्छ दिखने लगा। सब खुश हो गए और खेलने लगे। बटुक ने सबको समझाया कि सफाई से ही स्वास्थ्य और खुशी बनी रहती है। नैतिक, स्वच्छता अपनाने से जीवन स्वस्थ और सुंदर बनता है।